थार बीएस ट्रक, मैं हूँ थार और मैं हूँ ट्रक। तो चलो आप देख ही लेते हैं किसमें है कितना भौकाल। हाँ देख ही लेते हैं। तो मेरे फ्रेंड हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ठोको, और मेरे भी फ्रेंड वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ठोको। तो मेरी कंपनी है इंडिया की, और तेरी कहाँ की है बे? मेरी भी कंपनी इंडिया की है। मैं आया था 2010 में, और बेटा तू? मैं बेटा तेरे से पहले आया था 1945 में। मेरी प्राइस है 15 से 18 लाख रुपए। और बेटा तेरी प्राइस कितनी है? मेरी प्राइस है 5 से 82 लाख रुपए तक। बेटा तेरे से ज्यादा। मेरी इंजन 2184 सीसी की है जो 130 bhp का पावर देती है। और बेटा तेरी? मेरी इंजन है 5660 सीसी की जो 160 bhp का पावर देती है। मैं माइलेज देता हूँ 16 किलोमीटर पर लीटर का। और बेटा तू? मैं बेटा तेरे से ज्यादा 18 किलोमीटर पर लीटर का। वैसे दोस्तों, अगर आपको हम दोनों में से कोई गिफ्ट मिले तो क्या लेना पसंद करोगे? कमेंट में जरूर बताओ।